ये हमने टीवी ली है। आज हमने न्यू टीवी ली है, फिलिप्स 55 इंच। इसमें HDMI 4K x3 डॉल्बी ऑडियो है। फिर इसमें जो जब लगेगा तो उसमें नेट भी आता है, तो उसके साथ ये मूवीज़ एंड टीवीज़ आती है। फिर नेटफ्लिक्स है, यूट्यूब है, पेंडोरा भी है इसमें, और हॉट लिस्ट भी आती है। फिर इसमें हाई डायनामिक रेंज है, HDR। तो इसमें जो है ब्राइट जो पिक्चर्स होती हैं, ब्राइट अल्ट्रा विविड कंट्रास्ट होता है इसमें, और वायरलेस भी इसमें बिल्ट इन होता है। तो जब आप इसको इंस्टॉल करें तो फिर इसमें नेट के साथ इसको बगैर तार के साथ इसको आप इंस्टॉल कर सकते हैं, कनेक्ट कर सकते हैं। फिर इसमें है 120 परफेक्ट मोशन राइट, नेट टीवी 100 और ऐप्स इसके अंदर हैं, 4K अल्ट्रा HD है। तो अब इसको बस ये बॉक्स है, उसको हम खोल के इसको हम इंस्टॉल कर देंगे। ये है रियान की और आयरा की टीवी हमने ली है। हाँ, फिर इसमें हम कार्टून देखेंगे, टीवी लगाएंगे, है ना। ये इस तरह है ये बॉक्स में। अब इसको खोल के हम इसको अब इंस्टॉल करेंगे। ये इसका टॉप साइड है, इसमें आपको इंस्ट्रक्शंस दी होती हैं कि इस टीवी में क्या क्या है। जैसे ये हेडफोन्स है, HDMI 3 है, USB HDMI 1 2 फिर USB and 3 और हेडफोन्स, फिर LAN है, फिर ऑप्टिकल्स है, एंटीना इन है। ये इस तरह इसके सारे ओपोनेंट्स होते हैं कि कंपोनेंट्स जो होती हैं वो यहाँ पे लगी हुई हैं। फिर इसकी ये टेलीविज़न पे आप इसको करके आप QR कोड भी डाल सकते हैं। फिर ये इस तरह ये लिखा हुआ है और ये इंस्ट्रक्शंस आपको दी होती हैं सुपर टॉप पे। इस तरह सारी ये लगी होती है। अब इसको हम खोल के और इसको फिर हम इंस्टॉल करेंगे। ये इस तरह है। अच्छा, अब ये खोल रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता। वाह, कैसे वाह, रिमोट और इसके साथ है मेन्यू और इसका स्टैंड है। इसका स्टैंड है, ये स्टैंड, रिमोट है, इंस्ट्रक्शन बुक है इसके अंदर। ये इसका मॉडल नंबर है। वाह, रिमोट है। अभी ये लगा ली है टीवी। अब इंस्टॉलेशन करेंगे। तो जब हमने टीवी ऑन किया तो ये इंस्ट्रक्शंस आए हैं कि आप इंग्लिश लें या फ्रेंच लें या स्पेनिश आपने यूज़ करना है। 3 लैंग्वेज है। और ये रिमोट का बना हुआ है। अब हम इंस्टॉलेशन कर रहे हैं। इसके जो है वो 7 जो है वो इंस्टॉलेशन सेटअप होती है।
Oh. Save all original packing material. If you force the TV, do not touch or grip the LCD screen. Do not apply pressure to the front, frame, or metal. 2 or more people are required to safely handle the TV. Turn the TV from the bottom to lift. Turn toss order to stay on. इंस्ट्रक्शन बता रही है क्या क्या. To enable voice guide at the speed of your preference. Select fast, normal or slow, Africa, Mexico, or other. Perfect. USA is selected. Change the value to Canada. Press OK to shift to the next screen. Or best sound. Select how the TV displays. And press OK TV on to add more long. display on this menu. Wall mount or on a TV stand. Change the value to on a TV stand. Change the value. Please select the location and press OK key. Home mode is optimized for ये लोकेशन को पूछिए कि कहाँ पे है. तो हम घर पे हैं तो हम घर पे होम करेंगे. Yes. TV at home. Yes. और ये इसके सारे ऐप्स वगैरह हैं. In order to enjoy net services, you need the network connection. Please select network connection. वायर्ड वाली या वायरलेस हम लगाएंगे. हमारे पास वायरलेस है. Press OK to establish wireless setting. Wireless setting screen. Before scanning, please make sure your wireless router is unlocked. ये पूछिए कि easy connect या scan. If your router does Easy not connect. have a net feature, select scan and press for wireless networks on the TV. After pressing the router, after pressing the button, return to the TV and see it. अभी ये हो रही है. कनेक्टिंग कर रही है. तो ये 2 मिनट लगेंगे और ये चेक कर रहे हैं नेट का. तो कहते हैं कि टीवी जो है उसको बंद ना करो, हम जो है उसको चेक करो. 2 मिनट लगते हैं और डिपेंड होता है कि कितना टाइम लग जाता है. हम अभी 2 और सेटअप रहेंगे बस, फिर भी एक इंस्टॉलेशन पूरी हो जाएगी. जिस तरह हो गया 1 2 3 4 और 5 हम कर रहे हैं. 6 और 7 लेते हैं. अभी आ गया है तो वो कह रही है कि अपना जो नेटवर्क है वो सिलेक्ट करें. Press OK to establish a connection with this SSID. If internet is selected, press OK to establish a connection with this SSID. No one is selected. अब ये जो है वो पासवर्ड का पूछेगी, अब इसको डालेंगे और फिर इसको हम ओके करेंगे. एंड देन अभी पासवर्ड डाल दिया. अब ये सब कनेक्ट कर रही है. इसने पास कर दिया, टेस्ट पास कर दिया है. अब बस अब हम आगे भी जाएंगे. Status of the network are as follows. Windows U finds new software on internet. अब ये हो गया है. Standard is ये selected. इस तरह कलर. अब वो कहते हैं कि पिक्चर मोड अब सेलेक्ट करें, स्टैंडर्ड या नेचुरल. हाँ अब इसको हम स्टैंडर्ड पे करेंगे. सेलेक्ट Natural. Natural. Standard. Sound setup menu. फिर ये साउंड पे फिट कर रहे हैं तो अब स्टैंडर्ड या विविड स्टैंडर्ड पे हम करेंगे. ये ऑप्शन है सारे. विविड है, नेचुरल है, प्लेन है. स्टैंडर्ड पे हम करेंगे इसको. Network update. Your TV will connect with the network server. Please download software from www.philips.com/support with USB if you have a slow or. तो अब ये हमने यूट्यूब को हमने खोल लिया है. वो इंस्टॉलेशन अब कंप्लीट हो गई है. और फिर जब हम साइन करते हैं तो भी इस तरह कुछ तरह साइन इन करें. साइन इन विद योर फोन या स्केप या फिर साइन विद द ब्राउज़र. ये है फिर होम पेज.
अब जो है हम इसमें गनी फैमिली व्लॉग्स के चैनल हम लगा रहे हैं। ये हमारा चैनल आ गया है। वेलकम टू गनी फैमिली व्लॉग्स। तो बस अब जो है हम इंस्टॉलेशन कर लिए टीवी की, सब कुछ जितना भी हमारा जैसे उसका बना था इंस्टॉलेशन मेन्यू वगैरह वो हमने कर लिए। और अब बस अब यूट्यूब को हमने लगा के और वीडियोस लगा, तो हमारी जो टीवी है वो चल गई है।